एक बार फिर से आप सभी का शिवम टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर में आज हम लोग सीखेंगे सिंगल डोर फ्रिज के बारे में कि इसमें क्या क्या फीचर होता है, इसमें कौन कौन सा पार्ट लगा होता है और सभी पार्ट का क्या क्या काम होता है। आज हम अपने स्टूडेंट को बताएंगे कि सिंगल डोर फ्रिज में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल कौन कौन सा पार्ट होता है और इसमें क्या क्या लगा होता है, उसका कार्य क्या होता है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले नीचे से शुरू करेंगे। ये हमारा कंप्रेसर है। कंप्रेसर को जान लेते हैं। ये नॉन इन्वर्टर फ्रिज का कंप्रेसर है। इसमें रिले ओएलपी थर्मोस्टेट लगा होता है। ये पीसीबी से नहीं रिले से चलता है। जो इन्वर्टर फ्रिज होगी उसमें पीसीबी लगी होगी, वो पीसीबी से चलेगा। वो इस कंप्रेसर के अपेक्षा छोटा होगा इन्वर्टर फ्रिज का कंप्रेसर। चलिए जानते हैं। इसमें देखिए ये जो लगा हुआ है ना, इसमें रिले और ओएलपी लगी हुई है। जो कि रिले का कार्य होता है कंप्रेसर को स्टार्ट करके स्टार्ट करना, तथा ओएलपी का कार्य होता है ओवरलोड तथा ओवरहीट हो जाने पर कंप्रेसर को सप्लाई कट कर देना ताकि कंप्रेसर खराब ना हो। और ऊपर चलते हैं। ये हमारा ड्रेन ट्रे है। जब ऊपर इवापोरेटर में आइस जम जाती है, उसके बाद जब आइस पिघलती है तो इसी में इकट्ठा होता है पानी। तो इस पानी को निकालना नहीं होता है। नीचे कंप्रेसर काफी हीट होता है और ये पानी भाप बन के उड़ जाता है। ये देखिए ये हमारा फिल्टर है। फिल्टर का कार्य होता है रेफ्रिजरेंट गैस को छानना होता है। इसमें सिलिकॉन की गोली भरी होती है जो कि नमी को अवशोषित करती है। यानी कि जो गैस होती है अगर उसमें नमी या फिर कुछ डस्ट चली जाए तो ये फिल्टर अवशोषित कर लेगा, उसको सभी पार्ट में रनिंग नहीं कराएगा। फिल्टर का यही काम होता है, नमी को सोखना होता है। सोखने का रीजन क्या होता है, इसमें सिलिकॉन की गोली भरी होती है जो कि नमी को सोखती है। ये हमारा कंडेंसर है। कंडेंसर का कार्य होता है वेपर को लिक्विड में चेंज करना, वेपर गैस को लिक्विड गैस में चेंज करना होता है। ये काफी हीट होता है। जब हमारा कंप्रेसर चलेगा तो ये हीट होगा। जितना अच्छा हीट होगा उतना अच्छा अंदर इवापोरेटर में कूलिंग होगी। साथ ही साथ जो ये फिल्टर होगा उसके आगे लगी होती है कैपिलरी। कैपिलरी का कार्य होता है हाई प्रेशर तथा हाई टेम्परेचर को लो प्रेशर तथा लो टेम्परेचर में परिवर्तित करना। देखिए कंप्रेसर जो होगा इसमें 3 लाइनें बनी होंगी। एक सक्शन लाइन, एक डिस्चार्ज लाइन और एक चार्जिंग लाइन। सक्शन लाइन का कार्य होगा कि रेफ्रिजरेंट गैस को सक करना, खींचना। सक्शन लाइन जो है रेफ्रिजरेंट गैस को खींचेगी अपनी तरफ तथा डिस्चार्ज लाइन से हाई प्रेशर तथा हाई टेम्परेचर से फेंकेगा। और चार्जिंग लाइन के माध्यम से हम इसमें गैस चार्ज करेंगे तथा इसमें ऑयल चार्ज करेंगे। इसके अंदर इवापोरेटर लगा होता है। जो फ्रीजर होता है उसका काम होता है किसी वस्तु या स्थान की गर्मी को खींच करके वहां पे कूलिंग का प्रभाव छोड़ना। जब ये कंटिन्यू चलेगा हमारा कंप्रेसर तो कंडेंसर हीट होगा, इवापोरेटर कूल होगा। जितना अच्छा कंडेंसर हीट होगा अंदर इवापोरेटर उतना अच्छा कूल होगा। और इलेक्ट्रिकल पार्ट एक लगा होता है इसमें थर्मोस्टेट, जो कि कूलिंग को कंट्रोल करने का कार्य करता है। उसमें एक पूंछ बनी होती है जिसमें SO2 सल्फर डाई गैस भरी होती है। जो आवश्यकता से अधिक कूलिंग हो जाती है, थर्मोस्टेट जो कंप्रेसर की सप्लाई को रोक देता है, जिसकी वजह से कंप्रेसर बंद हो जाता है। फिर जब कूलिंग मेंटेन हो जाती है, थर्मोस्टेट पुनः सप्लाई कंप्रेसर देता है तो कंप्रेसर ऑन हो जाता है, जिससे कंटिन्यू चलने लगता है। इसी प्रकार से इस फ्रिज में कूलिंग का प्रक्रिया चलती रहती है। कंप्रेसर कंटिन्यू चलता रहता है और कूलिंग लगातार करती रहती है। ठीक है, समझ आ गया। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।